अच्छी पता नहीं ये जुकाम कब ठीक होगा। ये ले दवा खा ले, इससे तेरा जुकाम ठीक हो जाएगा। अच्छी नहीं हुआ ठीक। ये ले गरम गरम चाय पी। हाँ हाँ लाओ। चाय से जुकाम आस पास भी नहीं रहता। अच्छी नहीं हुआ ठीक। ये लो भैया गलम गलम दूध पियो। हाँ हाँ ला दे। अच्छी इससे भी नहीं हुआ ठीक तो कैसे होगा? इससे हो गया ठीक।